तो आज एक फ्रेंड की कार के फ्रंट व्हील में ब्रेक अप्लाई करने पे आवाज़ आ रही थी, तो उसको मैकेनिक के पास ले गए हैं। ब्रेक पूरा खत्म हो गया सर, मैं वही तो खत्म बोल कर रहा हूँ दिया। आपको, है ना। ये देखो ना आप, ये देखो, वो मत देखो, ये देखो, ये लाइनिंग देखो कैसे बन रही। ये जो पत्तियां हैं, ये दिख रहा है, ये ब्रेक शू की पत्तियां, ये तो मैकेनिक ने अभी इसका ब्रेक शू खोलना शुरू कर दिया है, और अगर डिस्क की हालत ऐसी है तो ब्रेक शू तो बिल्कुल ख़त्म ही हो गया होगा। ये देखो भाई, ब्रेक शू बिल्कुल लेदर इसका घिस चुका है, लोहे से लोहा टकरा गया है इसमें, और इसने डिस्क को ख़राब कर दिया है। अगर टाइम रहते अगर इसको चेंज करा लेते तो इस डिस्क के पैसे नहीं लगते। तो छोटी सी लापरवाही की वजह से आप देख सकते हो ये पूरी डिस्क ख़राब हो गई है, और ये भी चेंज करानी पड़ेगी।